वेट सॉरी यार, क्लीन सेव करवा लिया, खराब दिख रहा होगा, फिर भी भाई को तो झेल ही सकते हो। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। Subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for notification on regular updates. जैसे कि आप देख रहे हैं, ये प्रोडक्ट जो है वो बोया का है और उसका जो मॉडल है BYM1, बहुत ही अच्छा कंपनी है। और इसका जो प्राइस के बारे में हम लोग बात करें तो इसका जो रिटर्न प्राइस है वो लिखा है 1500 रुपीज़, बट मुझे ये फ्लिपकार्ट से मिला है सिर्फ और सिर्फ 885 रुपीज़ पे। सो बहुत ही कम दाम में मुझे मिल गया और बजट फ्रेंडली भी है। पीछे उसका जो फीचर्स है वो दिया गया है, जो जैसे कि क्लिप ऑन माइक बोल के, जो DSLR कैमकॉर्डर ऑडियो रिकॉर्डर PC के साथ भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। और इसका जो लो हैंडलिंग नॉइस है, नॉइस क्वालिटी तो बहुत ही हद तक क्लियर करते हैं, बहुत ही अच्छा है, अच्छा रेंज में आते हैं। इसका नेक्स्ट फीचर्स स्पेसिफिकेशंस भी दिया गया है, हाइजर्ड है, आउटपुट इनपुट है, बैटरी टाइप है और उसका वेट दिया गया है, बहुत ही लाइट वेट है। और बैटरी इसलिए दिया गया है कि उसको हम लोग कोई भी कैमकॉर्डर या DSLR के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। स्मार्टफोन के लिए तो बैटरी का कोई ज़रूरत नहीं है, हम लोग उसको ऑफ करके भी रख सकते हैं। सो जल्दी से उसको अनबॉक्स कर लेते हैं। फर्स्ट इम्प्रेशन तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि उसका जो पाउच है वो सिंथेटिक लेदर का है। डायरेक्ट तो लेदर बोल नहीं सकते हम लोग, फिर भी उसका जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छा है। तो पहले उसको साइड पे रख लेते हैं। इसके अंदर हम लोग अगर देखा जाए तो हमको एक मैनुअल कार्ड मिल जाते हैं, जहाँ लिखा हुआ है हाउ टू कनेक्ट, और उसका डायरेक्शन लिखा गया है, यूजिंग द माइक्रोफोन इन लैपटॉप्स, स्मार्टफोन, रिप्लेसिंग द बैटरी। सो इंग्लिश में दिया गया है तो सही है, बहुत लोग उसको इस्तेमाल कर भी कर सकते हैं। चलो इसको भी साइड पे रख देते हैं। इसके अंदर और एक कार्ड है जो कि है वारंटी कार्ड। ये वारंटी कार्ड ऐसे ब्लैंक मिलता है क्योंकि ये ऑनलाइन सेल है, तो आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। बस आप ऑनलाइन इसका जो बिल है वो अगर आप रख देते हो तो अगर कुछ खराबी हो जाए तो वारंटी के लिए आप वो बिल दिखा के इस्तेमाल कर सकते हो। पीछे उसका पॉलिसीज दिया गया है, वारंटी का पॉलिसीज है, वारंटी कहाँ कहाँ कवर नहीं करते वो भी लिखा हुआ है। सो वैसे तो ये काम का है नहीं, साइड पे रख देते हैं। सो बॉक्स तो एम्प्टी है। नेक्स्ट जो है बोया का जो पाउच है, बहुत ही सुंदर तरीके से उसको पैकिंग करके भेजा है। अगर अंदर देखा जाए तो फर्स्ट इम्प्रेशन है हम लोग का बोया का माइक्रोफोन। उसको असेंबल करके नहीं दिया है, जैसे कि उसका नॉइस विंडशील्डर है वो भी कनेक्ट करके नहीं दिए, उसका क्लिप कनेक्ट करके नहीं दिए। सो साइड पे रख लेते हैं फिलहाल। नेक्स्ट हमको एक पैकेट मिलता है जो कि सिलिका पैकेट है, उसका कोई ज़रूरत नहीं है, साइड पे रख दीजिए। अंदर हमको मिलता है एक, ये जो है आप कोई भी कैमकॉर्डर हो या ऑडियो रिकॉर्डिंग सिस्टम में आप उसको कनेक्ट कर सकते हैं। 1/4 इंच का जैक है जो कि 3.5 mm में उसको कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमको मिलता है विंडशील्डर। उसके बाद हम लोग को मिलता है एक सेल जो कि DSLR के साथ कनेक्ट करने के लिए दिया जाते हैं। सो जल्दी से उसको रीअसेंबल कर लेते हैं। सो डन। नेक्स्ट हमको एक क्लिप मिलता है, वो क्लिप हम इसको इसमें डाल सकते हैं। उससे पहले हम लोग इसका जो विंड रिड्यूसर स्क्रीन है वो डाल लेते हैं। सो इट्स ऑल सेट। सो ये ऑलमोस्ट सेट हो गया।
इधर आप देख सकते हैं कि इसमें एक बटन दिया गया है, जहाँ ये जो बटन है वो बटन दिया गया है थोड़ा। ये बटन जो है वो आप अगर स्मार्टफोन में यूज़ करते हो तो नीचे रहना चाहिए, अगर उसको कैमरे में यूज़ करते हो जैसे कि DSLR और कोई भी कैमकॉर्डर हो उसको ऊपर करना है। ऊपर करने से क्या होता है, उसका जो बैटरी कनेक्शन है वो ऑन हो जाता है, नीचे रखने से वो ऑफ रहता है। तो बैटरी के कोई इंपॉर्टेंस तो वैसे है नहीं, लेकिन उसके थ्रू ही जो करंट पास होता है उसके थ्रू होता है। तो इवन दो इट इज़, अगर वो एम्प्टी भी है, बैटरी लो भी हो गया, उसको आप कनेक्टेड ही रखिएगा। तो उसका जो लेंथ हमको मिलता है नियरली 5 मीटर की लेंथ है। इसका जो वायर का लेंथ है बहुत ही लंबा है। तो आप कभी भी कहीं से भी अगर आप खुद का वीडियो शूट कर रहे हो तो आप कैमरे को थोड़ा डिस्टेंस में रख के भी आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। सो ये जो वॉइस है मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ डायरेक्ट DSLR से, इसके वजह से शायद ऑडियो क्वालिटी थोड़ा डिफरेंट लग रहा है। फिलहाल इसको कनेक्ट करके साउंड रिकॉर्ड करके देखते हैं। अभी का जो ये वीडियो है मैं माइक्रोफोन जो कि बोया से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आपको वॉइस ऑब्वियसली समझ में आया ही होगा। उसका पाउच भी बहुत ही अच्छा है, आप उसको कहीं पर भी सेफली कैरी कर सकते हो। अगर हम स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो उसका जो स्पेसिफिकेशन है बहुत ही बेस्ट है। ट्रांसड्यूसर जो है वो इलेक्ट्रिक कंडेंसर है, पोलर पैटर्न ओमनी डायरेक्शनल, फ्रीक्वेंसी रेंज 65 हर्ट्ज टू 18K हर्ट्ज, तो बहुत ही अच्छा रेंज है उसका। सिग्नल नॉइस जो भी रिडक्शन वाला सिस्टम है वो है 74 dB SPL, सेंसिटिविटी -30 dB तक आप उसको रख सकते हैं। -30 dB मतलब बहुत ही नॉइस, उसका जो माइक्रोफोन का सेंसिटिविटी है, नॉइस रिडक्शन बहुत ही कम हो जाते हैं। आउट इम्पेडेंस मतलब पावर कंजम्पशन है वो 1000 ओम और लेस है। कनेक्टर 3.5 mm वाला कनेक्टर मिलता है जो कि 1/8 इंच का है। 4 पोल गोल्ड प्लग वाला है। उसका एक्सेसरीज जो मिलता है वो है लेपल क्लिप, LR44 बैटरी जो आपको ऑलरेडी दिखा दिया है मैंने, फॉर्म विंड सीडर, 1/4 इंच एडाप्टर, जो एक्स्ट्रा वाला एडाप्टर है वो 1/4 इंच एडाप्टर है ये वाला। नेक्स्ट उसका जो बैटरी टाइप है LR44 है। डायमेंशन, ये केबल का अगर डायमेंशन बोला गया तो 6 मीटर, मैंने तो 5 मीटर बोला था।